हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ब्लॉग्स। गाइस कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं। तो गाइस आज मैं बिहार में होली मनाने के बाद से निकल रही हूँ अपने मंजिल की तरफ। जहाँ मैं आज यहाँ से रवाना हुई। कैसा सफर रहता है मेरा। फाइनली हम यहाँ थाने स्टेशन पर पहुँच चुके हैं। ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं। ये 2 घंटे लेट है। ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं। फाइनली यहाँ हम लोग चल रहे हैं पार्टी। बेबी कहाँ जा रहे हो? आप लोग को भी ले चलते हैं। बाय बाय, लव यू गाइस। कितना दिन बाद मिले थे बाबू को? कितना दिन बाद मिले थे? तो ये बंदर ही बोलेगी, क्या बोले, ये भी स्टेशन पे आके पहुंच चुकी। पार्टी तो हम लोग स्टेशन पे पहुंच चुके हैं। हेलो, कहाँ पहुँचा बाबू? मैडम, हम लोग फाइनली पहुँच चुके हैं गोमती नगर स्टेशन और अब हम लोग निकल रहे हैं घर की तरफ। चलिए, तो यहीं पे मेरा ब्लॉग होता है खत्म। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए।